अगर आपकी नाक बंद हो जाती है तो अगर आपने इस पॉइंट को इस तरीके से दबा लिया तो आपकी बंद नाक तुरंत खुल जाएगी। तो देखो उसके लिए आपको करना क्या है ना, इस तरीके से आपको अपने हाथों को लॉक करना है। उसके बाद अपने थंब को अपने नॉस्टल वाले एरिया पर रख के इसको ऊपर की ओर करना है और यहां पर आपको लंबा सांस भरना है इस तरीके से। ठीक है, ऐसा आपको करना है 10 से 20 बार। में सोने से पहले आपको ऐसा जरूर करना है। आप देखोगे आपकी जो बंद नॉस्ट्रल है वो खुल गई है, सर्दी जुकाम हो जा रही है, हमेशा आपको साइनस की प्रॉब्लम रहती है, उसमें भी आपको लाभदायक रहेगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए।